तो सर्दियों में बेनिफिशियल ऐसे इस आले पाक यानी कि अदरक की पाचक बर्फ़ी को आप ज़रूर ट्राई करिए। बनाने में बहुत ही आसान है, बस ज़रा से ट्रिक्स और टिप्स का यूज़ किया जाए तो परफेक्टली आप इसे घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। आले पाक यानी कि अदरक की पाचक बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं लगभग 250 ग्राम अदरक। और अब हमें करना ये है कि इसके जो ऊपर की स्किन है यानी कि इसका जो छिलका है, चाकू के अपोजिट साइड का यूज करके इसे इस तरह से निकालना है। तो देखिए यहाँ पर हमने पूरे अदरक की ऊपर की जो स्किन है उसे रिमूव कर दिया है। अब हम इसके टुकड़े करेंगे। सो यहाँ पर हमने अदरक को इस तरह से स्लाइस में काटा है। अगर हम इसके बड़े बड़े टुकड़े करते हैं तो मिक्सर जार में ये बिल्कुल भी अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाएंगे और इसमें चंक्स रह जाएंगे अदरक के, क्योंकि हमें इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। तो अब इसे डाल देंगे मिक्सी जार में। सो गाइज यहाँ पर अब जो टुकड़े हमने किए हैं अदरक के वो जाएंगे मिक्सी जार में और इसमें जाएगा थोड़ा सा मिल्क। तो लगभग मैंने यहाँ पर लिया है 250 ml दूध। तो इसमें से आधा इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड होने में ये जो मिल्क है मदद करेगा। तो अब इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। सो देखिए यहाँ पर हमने अदरक को एकदम फाइन पेस्ट कर ली है, बिल्कुल बारीक पिसा है इसे। अब मैं गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा देती हूँ क्योंकि अब हमें इसे पकाना है इसकी बर्फी बनाने के लिए। तो अब इस पेस्ट को डाल देते हैं पैन में और जो बचा हुआ मिल्क है उसे क्या करेंगे कि इस जार में डाल देंगे ताकि साइड में जो लगी हुई चटनी है यानी कि पेस्ट है वो निकल जाए। सो गाइज अब हमें इसमें ऐड करनी है चीनी। तो यहाँ पर मैंने लगभग 400 ग्राम चीनी ली है और 250 ग्राम हमारी अदरक थी। वैसे तो 250 ग्राम अदरक के लिए 500 ग्राम चीनी मतलब दुगनी मात्रा में चीनी ऐड की जाती है, लेकिन मैंने यहाँ पर 400 ग्राम ही ली है क्योंकि इतनी सफिशिएंट है। और चीनी ऐड करते ही इसमें लिक्विड क्रिएट हो जाता है, तो इसे कंटिन्यू चलाना है। तो इसमें जो लिक्विड क्रिएट हुआ है इसे पूरी तरह से हमें रिड्यूस करना है, लेकिन एक बात ध्यान में रहे कि इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, बिल्कुल भी स्टॉप नहीं करेंगे। अब इसमें जो लिक्विड क्रिएट हुआ है उसे आधे से ज़्यादा रिड्यूस होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे घर की बनी फ्रेश क्रीम। तो यहाँ पर मैं इसमें फ्रेश क्रीम ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर फ्रेश क्रीम नहीं है तो इसमें 1 से 1.5 टेबलस्पून घी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर घी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि अगर घी थोड़े ज़्यादा दिन इस बर्फ़ी को हो जाए तो अजब सी स्मेल छोड़ने लगता है। गाइस इस अदरक की बर्फ़ी को थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए इसमें ऐड किया जाता है मिल्क पाउडर या फिर खोवा, लेकिन इंस्टेड इन दोनों के हमने इसमें ऐड किया है घर की बनी हुई फ्रेश क्रीम जो कि आसानी से अवेलेबल हो जाती है। और घी जो हमने इसमें ऐड नहीं किया है उसका भी एक रीज़न है कि अगर इस बर्फ़ी को हम ज़्यादा दिनों तक रखते हैं तो घी की थोड़ी सी अलग सी स्मेल आने लगती है इस बर्फ़ी से, तो इसलिए हमने इसमें घी ऐड नहीं किया है। देखिए गाइज अब ये जो मिश्रण है काफ़ी गाढ़ा हो गया है और जमने वाली कंसिस्टेंसी में थोड़ी ही देर में आ जाएगा। बिल्कुल सेम गैस पर हमें इसे कंटिन्यू ऐसे ही चलाते रहना है। और साइड में मैंने एक टिन को ग्रीस करके रखा हुआ है जिसमें इसे सेट करेंगे। सो गाइज देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ गया है, तो मैंने गैस को अब बंद कर दिया है और अब इसे निकाल लेंगे एक ग्रीस किए हुए टिन में। अगर आपके पास टिन नहीं है तो कोई भी थाली को आप ग्रीस करके उसमें इसे सेट कर सकते हैं। तो मैंने इसे निकाल लिया है और अब इवनली स्प्रेड करूंगी। क्योंकि अब ये जो मिश्रण है बहुत ही गर्म है तो मैंने यहाँ पर एक फ्लैट बॉटम वाली कटोरी का यूज़ करके इसे अच्छी तरह से इस टिन में सेट कर लिया है ताकि प्लेन बर्फी इसकी निकल आए। तो इसे ठंडा होने से पहले अब हम इसके लगाएंगे कट्स। और ये जो अदरक की पाचक बर्फी है बहुत ही बेनिफिशियल होती है, सर्दियों के दिनों में सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत फायदेमंद होती है। तो सर्दियों के दिनों में इसे बनाकर हम 3 से 4 महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो अब ये कम्प्लीटली ठंडी हो गई है तो इसे निकाल लेंगे एक बोर्ड पर और फिर से पहले ही कट के ऊपर हम इसे कट लगाकर अलग अलग बर्फी कर लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनी है ये और बहुत ही अच्छा सा इसका एरोमा भी आने लगा है अदरक का। अब इसके जो साइड एजेस हैं इसे मैं थोड़ा सा हटा देती हूँ, लेकिन ये बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं है, आप इसे खा सकते हैं। जो स्क्वायर वाले पीसेस हैं अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेटर में क्योंकि मुझे इसे प्रेजेंट भी करना है। देखिए कितना सॉफ्ट कितना डिलीशियस बना है ये। और ये जो पाचक बर्फ़ी है इसमें हमने ऐड की है फ्रेश क्रीम और दूध, जिसकी वजह से इसमें बिल्कुल मावे जैसा टेस्ट आएगा।
तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो ख़त्म होने से पहले इसे जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करिए और मुझे प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिए, क्योंकि मुझे आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी सीखने के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। इसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर भी क्लिक करना है। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए